السلام علیکم ناظرین، پروگرام کلچر شوق کے ساتھ راشد حسن حاضر ہے۔ چلو، اب صورتحال یہ ہے کہ انتہائی شدید سرد موسم کینیڈا میں، اور کافی عرصے کے بعد اتنی شدید سردی ہمیں دیکھنے کو ملی۔ طبیعت خراب بھی رہتی ہے اور بڑی خطرناک ڈرائیونگ، سڑکیں بھی بڑی سلپری ہوتی ہیں، تو ذرا بچ کے اپنے آپ کو بچا کر چلیے، اپنی صحت کو بھی، اپنے آپ کو بھی اور گاڑیوں کو بھی۔ تو جو ہے نا، اس کے بعد آج ہم بات کریں گے، ہمارے دو مہمان آج ہمارے ساتھ ہوں گے، ڈاکٹر عائشہ اور کامران لیسا۔ ڈاکٹر عائشہ ڈسکس کریں گی جی ٹی اے نارتھ ویسٹ اینڈ سی بی سی ہیلنگ، آئی سی آئی ان کا ایک پروگرام آ رہا ہے انٹرنیشنل ویمنس ڈے پر، یہ ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں گلیکسی گرینڈ کنونشن سینٹر میں، 200 ایڈوانس بولیوارڈ برمپٹن میں، فرائیڈے مارچ 8 کو۔ تو اس کے بارے میں ان سے ہم پوچھیں گے کہ اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے، اس کے مقاصد کیا ہیں، اور اس کے علاوہ وہ ریڈ ایکس بزنس گروپ کے بارے میں بھی بات کریں گی جس کی وہ آج کل پروموشن کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ دوسرے جو مہمان ہمارے ہیں، کامران علی صاحب، پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، ڈائی ہارڈ سپورٹر، سوشل میڈیا پر کے ایکٹیوسٹ ہیں اور پروموٹ کرتے ہیں ہر وقت خان صاحب کے جو بیانات ہیں اور جو پالیسیز ہیں پی ٹی آئی کی، اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ ہمارے دوست ہیں، ہماری جو ہے نا دعوت پہ تشریف لائے، ان سے ہم ڈسکس کریں گے کہ کیا حکومت کیا کر رہی ہے اور اس میں کیا رکاوٹیں ہیں، خان صاحب کی جو مووز ہیں اور ان کے جو فارن وزٹس ہیں۔ میں نے پچھلے ایک پروگرام کے بعد ایک کلپ ریکارڈ کیا تھا جس میں ہم نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ پاکستان اور کینیڈا کے جو روابط ہیں وہ کافی کمزور ہیں، اور یہ آٹوا یہاں کے حکومتی حلقوں میں بھی یہ باتیں ڈسکس ہوتی ہیں، اور ایک کامن پرسیپشن بھی ہے کہ آٹوا اور اسلام آباد کے درمیان جو روابط ہیں اسے بہتر ہونا چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ گنجائش ہے ٹریڈ کی بھی، ہر چیز کی، جو کہ فی الوقت نہیں ہو رہی۔ تو بات کا آغاز کرتے ہیں ڈاکٹر عائشہ علی سے۔ ڈاکٹر صاحبہ، آپ یہ بتائیے کہ سب سے پہلے ویلکم ٹو پروگرام کلچر شاک، یہ جو آپ کا پروگرام آ رہا ہے اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے؟ فرسٹ آف آل تھینک یو فار ہیونگ اس، اینڈ آپ کو میں نے بتانا تھا کہ جو ہمارا پروگرام آ رہا ہے یہ ہے ایک انٹرنیشنل وومن ڈے کے اوپر، جو 8 تاریخ کو مارچ 8 کو ہوتا ہے، ہر سال ایک منایا جاتا ہے انٹرنیشنل وومن ڈے، اس کے اوپر ہم لوگ ایسا اوارڈس بھی ہے جو دوز وومنس ہو ہیو ڈن اے گریٹ، لائک گریٹ اپنی لائف کے اندر جو گریٹ کر چکی ہیں، کام کر چکی ہیں، گریٹ ورک کر چکی ہیں، والنٹیئر ورک کر چکی ہیں، سپورٹ کر چکے ہیں ہیومنٹیرین لیول کے اوپر، اینڈ ایز ویل ایز بزنس کے اوپر، اینڈ ڈفرنٹ کائنڈ آف ایکسلنٹ جاب جو پرفارم کر چکی ہیں اپنی لائف کے اندر، تو ان کو ہم اوارڈز دے رہے ہیں ان وومن کو۔ تو 15 وومن کو ہم سلیکٹ کیا جائے گا، ابھی نامینیشن اسٹارٹ ہو چکی ہے، تو اس کے ان کو اس ٹائم پہ اس اپریسیشن اور آنر اپلاس دیا جائے گا کہ 15 وومنس کو ہم پورے سوسائٹی کے اندر، جی ٹی اے کے اندر سے سلیکٹ کر کے وومن ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تاکہ وومنس کو اور سارے لوگوں کو ایک اپریسیشن، ایک انکریجمنٹ، امپاورمنٹ ہم لوگ شو کریں کہ اس طریقے سے وومن دنیا میں کام کر رہی ہیں شولڈر ٹو شولڈر مین کے ساتھ، اور اس طریقے سے آٹومیٹکلی ایک انہینسمنٹ ہے، ایک پروموشن ہے جو وومن ڈے کے اوپر ہم لوگ لے کے آ رہے ہیں۔ رائٹ، نہیں اس میں کوئی شبہ نہیں جی، خواتین جو ہیں دنیا میں، پاکستان میں بھی اور یہاں پر ہماری اپنی خواتین بھی، کمیونٹی کی اور دوسری کمیونٹیز کی بھی، ساؤتھ ایشین بھی، دوسری بھی، قابل قدر کام و خدمات انجام دے رہی ہیں اپنے اپنی گھر اور اپنے بچوں کو، فیملی کے ساتھ۔ میں جیسے ہمارے پروگرام میں ایک دفعہ سلمہ تاولہ جان آئی تھیں جو کنزرویٹو کی سینیٹر ہیں، تو ماشاء اللہ بڑا اچھا ان کا، مجھے بڑا پسند آئی ان کی لائف کی اسٹرگل، انہوں نے یہاں آ کر اسٹڈی بھی کی، اس کے بعد اپنی فیملی بھی بنائی، اور اس کے بعد سوشل ورک شروع کیا، پھر پولیٹکس میں آئیں، اور اس کے بعد الیکشن گو کہ وہ نہ جیت سکیں لیکن سینیٹر بن گئی، ماشاء اللہ بڑی بات ہے۔ تو بہت اچھی بات ہے، ہماری اقرا خالد ہیں، سلمہ زاہد ہیں، تو خواتین ایک نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں۔ اچھا، اس میں اور کیا چیز ہوگی؟ ایک تو اس کے اندر ہم لوگ لائک 6 to 9 جو ایک آفیشیل ٹائم ہوتا ہے، 6 to 10 اور تھوڑی 11 or 10 تک ہوگی پرفارمنس ہوگی، اس کے اندر ہم لوگ ایوارڈ سرمنی ہوگی، ڈفرینٹ قسم کی پرفارمنسز بھی ہم لے کے آئیں گے۔ اسپیشل بات جو اس ایونٹ کے اندر ہے کہ ہم ڈائیورس کمیونٹیز کی عورتوں کو، لیڈیز کو ہم لوگ ایوارڈس دے رہے ہیں، اس کے اندر پاکستانی ہوں گی، انڈینز ہوں گی، اس کے اندر فلپینو ہیں، چائنیز ہیں، اور اس کے علاوہ گریک ہے، آئرش ہیں،
یورپ کی مطلب ہر کمیونٹی کو اپریشیشن دی جائے گی, اور ہر کمیونٹی کے جو عورت ہیں وہ افریقن ہیں, بیک گراؤنڈ ان کا گریک ہے, ڈفرینٹ قسم کی, انہوں نے اپنی کمیونٹی کے لحاظ سے جو انہوں نے کام کیا کینیڈا کے اندر, ان کی ریکگنیشن ہوگی کہ انہوں نے اس لیول سے اپنی کمیونٹی کے بارے میں اور پورے ڈائیورس کمیونٹی کو انہینسمنٹ دی ہے, ڈائیورسٹی اور انکلوژن کے اوپر کام کیا ہے, صرف یہ نہیں کہ اپنی کمیونٹی کے لیے کیا ہے, آل اوور دا جی ٹی اے جو ڈفرنٹ ڈائیورس کمیونٹیز ہیں ان کے لیے ہیلپ کی ہے, تو اس کو اپریسیشن دی جائے گی, جس کے لیے ہم لوگ اسپیشل اس کے لیے بزنس کیٹیگری بھی ہے, بزنس کیٹیگری جس جو عورتیں بہت شارٹ پیریڈ آف ٹائم کو بہت لانگ ٹرم جن کی پلاننگ تھی انہوں نے اچیومنٹ کی, ان لانگ ٹرم کی پلاننگ کی. پھر اس کے علاوہ جو ہیومینٹیرین کے اوپر جو کام کر چکے ہیں, والنٹیئر ورک جو سرو کر چکے ہیں ان کے لیے ہے, پھر ایجوکیشن کے اوپر ہے, پھر لائکا ان کا پروفائل چیک کیا جائے گا, ڈفرنٹ ایکسلینسی کے ہیں, ڈفرنٹ 15 قسم کی کیٹیگریز ہیں, اگر آپ چاہیں تو میں اس کو اناؤنس کرتی ہوں کیٹیگریز کو تاکہ ان کو کلیئر ہو جائے کہ کون کون سی کیٹیگریز ہم لوگ لے کے آ رہے ہیں. تو اس کیٹیگریز میں ہے, سب سے پہلے تو ہے لائک وومن ہیومینٹیرین اوارڈ, وومن اچیور اوارڈ, وومن ہیرو اوارڈ, وومن ایکٹ آف ایکسلینسی اوارڈ, وومن پروفیشنل ایکسلینسی اوارڈس, وومن لیڈرشپ اوارڈس, میڈیا ایکسلینسی اوارڈ, وومن انٹرپرنور اوارڈس, وومن اکیڈیمک ایکسلینس اوارڈ, وومن ایتھلیٹک ایکسلینس اوارڈ, موسٹ انفلوئنسڈ وومن اوارڈ, وومن پولیس پیس میکر اوارڈس, اینڈ وومین براڈ کاسٹنگ ایکسلینس اوارڈس, وومین ڈائیورسٹی اوارڈس, ینگ اچیور اوارڈس. سو 15 کیٹیگریز ہیں, تو میں ان سب کو ویورس کو دیکھ رہے ہیں, ان سب کو آپ لائک انوائٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ آئیں اور اپنے کیٹیگری کو آپ اف یو فیل لائک یو آر ایلیجیبل فار دیز کیٹیگریز, اینڈ اس کے لیے آپ ایلیجیبل کاؤنٹ کرتے ہیں, آپ نے کام کیا ہے, اف یو ہیو ڈن اے لاٹس آف ورک, گریٹ ورک ان یور لائف اینڈ ان دا ادر پیپلز لائف, اینڈ یو آر ایگزامپل, سو یو کین کم اینڈ نامینیٹ yourself, and then automatically nomination کا کریٹیریا ہے, جتنے نامینیشن ہوں گے اس کے مطابق ہم لوگ ونرس کو, پھر جو سیکنڈ ونر ہے اور سرٹیفکیشن کے اوارڈس دیں گے ہم سب کو. سو ایٹ لیسٹ آپ کو یہ اویئرنیس ہوگی کہ یو آر ڈوئنگ سم تھنگ ایلس, اف یو آر ناٹ اے ونر یو آر ڈوئنگ سم تھنگ ایلس, اینڈ یو ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو بی اپریشیٹ ان یور لائف. سو دیٹس ہاؤ لوگوں کو اپنے بارے میں بتائیں, اپنا آپ بتائیں کہ آپ نے کیا کیا ہے, کس طریقے سے آپ نے کام کیا ہے, تاکہ ایگزامپل بن کے دوسری جو عورتیں ہیں اس سوسائٹی کے اندر, ہمارے جو ہے اس کے اندر, ان کو ایک انکریجمنٹ ملے کہ آپ کو دیکھ کے کہ ہم بھی اس لیول پہ تک آئیں اور کام کریں. سو دیٹس دا تھنگ وی آر گوئنگ ٹو پروموٹ, اینڈ وی گوئنگ ٹو شو دا وومن امپاورمنٹ ان دا سوسائٹی. تو آپ نے آلریڈی دیکھا ہوگا کہ ہمارے تو ماشاء اللہ میئر بھی مساوا کے اندر بھی میئر ہماری جو ہے وومن ہیں, پھر لائک یہاں پہ جو برمپٹن کی تھی وہ بھی تھیں, اور پھر اس کے علاوہ جو چیف تھیں جینیفر وین, مطلب کافی وومن نے ایک ٹاپ لیول کے اوپر لیڈرشپ کے اوپر انہوں نے کام کیا ہے اور کر رہی ہیں. ہمارے بیک ہوم کنٹریز میں کتنے سال ہماری پریزیڈنٹ بے نظیر بھٹو جو وومن تھیں, انہوں نے لائک ایز اے پریزیڈنسی انہوں نے لائک اس کو پرفارم کیا ہے. سو دیٹس ہاؤ وومن آر ڈوئنگ ایوری ویئر, اینڈ وومن ایوری ویئر آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب ان دس ورلڈ, سو کنٹریبیوٹنگ دیئر ورک. مجھے سب سے زیادہ جو کہہ لیں خوشی ہوتی ہے یا میرے لیے ایک انسپائرنگ چیز ہوتی ہے کہ ایئر فورس میں فائٹر پائلٹس اڑاتی ہیں پاکستان خواتین لڑکیاں اور نوجوان, اور ایک دو حادثات بھی ہوئے لیکن اس کے باوجود بڑا یعنی کہ وہ ایک کہہ لیں کہ مشکل, خطرناک اور بہت نازک کام ہے, اس کے پہلے بڑا حوصلہ چاہیے ہوتا ہے, ہر آدمی نہیں کر سکتا. تو بالکل صحیح ہے جی آپ کی بات, خواتین واقعی بہت سے. اچھا یہ مجھے بتائیے کہ یہ کیا چیز ہے, جی ٹی اے نارتھ ویسٹ کیا ہے, سی بی سی ہیلنگ کیا ہے, اور آئی سی آئی اے اس سے کیا؟ ایکچولی ہم لوگ تین, ویسے تو جی ٹی اے نارتھ ویسٹ کا ایونٹ ہے لیکن ہم لوگ کلیبریشن, کیونکہ میں سی بی سی ہیلنگ کی جو جی ٹی اے نارتھ ویسٹ کی تو ڈائریکٹر ہوں, اور پھر جی ٹی اے جو سی بی سی ہیلنگ کی میں پریزیڈنٹ ہوں. سی بی سی ہیلنگ ٹوگیدر بھی نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے اور جی ٹی اے نارتھ بھی نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے, ہم لوگ کلیبریشن کر کے کام کرتے ہیں. انڈو کینیڈین آرٹس اینڈ انیشیٹو, یہ مکشی کی ایک ہے, وہ آلریڈی اس ہر سال مارچ 8th کو منا رہی ہے تقریباً 5 سال سے, سو دیٹس وائی ہم لوگوں نے ان کو کنٹریبیوٹ, ان کو لائک ایز اے پارٹنر بنایا تاکہ ہمیں تھوڑا گائڈ کر سکیں کس طریقے سے کرنا ہے, اور بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں. یہ بھی ہماری جی ٹی اے نارتھ ویسٹ کی ڈائریکٹر ہیں, ڈائریکٹر, لیکن اپنی اپنی کمپنیز میں اپنی اپنی جو نان پروفٹ ہیں انوالو کر کے ہم ایز اے کولیبوریشن, تاکہ اس کو فلی طریقے سے جو ہے لانچ کیا جائے اس ایونٹ کو. رائٹ, اچھا
अब ये जो आपका प्रोग्राम होगा इसका $50 टिकट है, इसमें डिनर इंक्लूडेड है? एग्जैक्टली $50 टिकट है, और इसके अलावा फिर टेबल आपने लेना है तो वो 450 लिखा है उसके ऊपर ना, हाँ, 450 ऐसा करके. और ज्यादातर जो लोग हैं वो ऑलरेडी बुक्ड हैं, क्योंकि जो नॉमिनेट जिनको किया जा रहा है, जिनकी फैमिली से लड़कियों को, लड़के वुमेन को या लेडीज को, तो ऑटोमेटिकली वो टेबल ले रही है. तो इसलिए जितनी जल्दी है ये टेबल ऑलरेडी सोल्ड आउट इवेंट काइंड ऑफ स्टाफ है, इसलिए हमने बहुत ज्यादा प्रमोशन नहीं की. तो इसलिए जल्दी अगर आप लोगों ने देखना है प्रोग्राम, वेरी बहुत जबरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस इसके लेके आ रही है. चाइनीज परफॉर्मेंस होगी, फिलिपिनो होगी, इजिप्शियन भी होगी, और इंडियन परफॉर्मेंस, पाकिस्तानी परफॉर्मेंसेज होंगी. बहुत जबरदस्त किस्म का डाइवर्स मल्टीकल्चर फेस्टिवल काइंड ऑफ ये होगा, परफॉर्मेंस होगी और डिनर होगा सर्विस के अंदर, और एवरीथिंग इज फैंटास्टिक गोइंग टू हैपन. सो आप लोग जितनी जल्दी अपने टेबल भी लें और टिकट भी लें, और स्पॉन्सर के लिए अगर हमारे कॉन्टैक्ट करते हैं तो प्लीज एज सून एज कॉन्टैक्ट अस. या तो माय नंबर मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, मेरा नंबर है 416-455-2206. तो इसके पेज के ऊपर जाके वुमेन 8 GTN नॉर्थ वेस्ट इंटरनेशनल वुमेन्स डे सेलिब्रेशन, आप जो उसके पेज है उसके ऊपर जाके आप कर सकते हैं, लाइक उस पर टेबल भी कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं. नाजीन, आपको हम ये इनका फ्लायर जो है दिखाते रहेंगे, और आशा अली का जो नंबर है इन्होंने भी बयान किया, वो भी आप स्क्रीन पर देखते रहेंगे प्रोग्राम के दौरान, इसे नोट कर लीजिए. तो ये ग्रैंड गैलेक्सी गैंड कन्वेंशन सेंटर में एक गैला अवार्ड्स गैला हो रहा है, जिसमें फैशन शो है, परफॉर्मेंसेज हैं, डिनर एंड डांस है, और इंटरनेशनल वुमेन्स डे 2019. और जैसे कि उन्होंने बताया कि बेसिकली इसमें ख़वातीन को ये एक्नॉलेज करना और उन्हें अवार्ड्स देने की उन्होंने वुमेन एम्पावरमेंट और अपने अपने सर्कल के अंदर उन्होंने जो काम किए, जो भी वॉलंटियर वर्क किया, वट एवर इट इज़ कम्युनिटी के लिए, तो उसे हाईलाइट किया जाएगा. और इसके बाद जो है, या ये है 8 मार्च को शाम 6 बजे. तो इनके नंबर पर आप इनसे रब्ता कर सकते हैं. एक वक्फे के बाद हम अगले सेगमेंट में बात करेंगे कामरान साहब से कि इस वक्त सूरत हाल पाकिस्तान में क्या है. काफ़ी खींचातानी, पोलराइजेशन और सियासी जो है अनरेस्ट नज़र आता है, तब से मुख्तलिफ किस्म के हो रहे हैं. और तो अगले सेगमेंट में हम इनसे बात करेंगे. वेलकम बैक नाज़िम, प्रोग्राम आप देख रहे हैं कल्चर शॉक. हमारे आज के मेहमान जनाब PTI के बहुत बड़े सपोर्टर, खान साहब के बहुत बड़े एडमायरर और फॉलोअर कामरान अली साहब. कामरान साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू प्रोग्राम कल्चर शॉक. तो आपके हम फेसबुक पर भी, और आप लम्हा बलम्हा सूरत हाल को जो जिस तरीके से अपडेट करते हैं, ये आपकी, आप ही का ये कमाल है. तो बात हम आज आगाज़ करते हैं कि देखिए इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है मुल्क में, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आपको पता थे बड़ी मुश्किल से उन्होंने, अब सुनने में ये आ रहा है कि IMF के साथ भी मुआहदा होने वाला है, और जिस तरीके से वो भी मिले हमें थोड़े से जो एड्स वगैरह, और तो उससे थोड़ी सी सूरत हाल बेहतर हुई है, लेकिन इसमें बड़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म प्लानिंग की भी ज़रूरत है, जो कि ऑब्वियसली हुकूमत कर ही रही होगी. लेकिन अब ये मुझे बताइए कि इस वक्त जो मेन फोकस जो है खान साहब की गवर्नमेंट का, वो क्या है? इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है या साथ साथ कुछ और भी चीज़ें चल रही हैं? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. राज साहब बहुत शुक्रिया जी, आपने दावत दी अपने प्रोग्राम में, और मुझे खान साहब के जो प्लानिंग्स हैं वो आने वाले दिनों में उस पर बात करने का मौका मिल रहा है. तो ये मैं समझता हूँ कि भी कोई भी हुक्मरान जो है वो जैसी आपकी कौम है, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया, उसी तरह का आपको हुक्मरान मिल जाता है. हमें सारी चीज़ इमरान खान पे रख के नहीं देखनी चाहिए कि इमरान खान ने 10 दिन में या 6 माह में क्या कर दिया. हमें अपने आप को भी दुरुस्त करने की ज़रूरत है, ताकि अगर हम अच्छे हो जाएंगे तो हालात खुद ब खुद अच्छे होते जाएंगे. जहाँ तक रही इमरान खान की 6 माह की कारकर्दगी और आने वाले दिनों में जो उन्होंने उनकी प्लानिंग है, वो क्या करना चाह रहे हैं पाकिस्तान के लिए, तो जैसा कि मैं एक बड़े कैनवस पे इसको बात करता हूँ बजाय कि मैं किसी पर तनकीद करूँ. खान साहब जिस दिन से आए हैं, पाकिस्तान को दुनिया में अच्छे मुकाम की तरफ एक स्टेप ऊपर जाना शुरू हो गया है. हर दिन, हर लम्हा जो है वो हम अच्छे की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं. और कुछ लोग, चंद लोग जो हमारे जो ऐसे दूसरे कोई अपोजिशन वाले हैं, अगर वो टांगे खींचते भी हैं तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता. आज भी कप्तान जो है हमारे इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं, वो आज दुबई में हैं,
और ये बहुत बड़े एजाज की बात है कि उन्होंने वो समिट कॉन्फ्रेंस में गए और वहाँ पे उन्होंने स्पीच की और सुनने वालों में मोर देन 150 कंट्रीज के जो सरबराहान थे वो वहाँ पे मौजूद थे। तो जो इमरान खान एक सच्चा इंसान है और जो उसमें एतमाद है उससे पूरी दुनिया इंस्पायर हो रही है। ये मैं चंद लफ्ज़ हैं जो मैं बिफोर टाइम या हर एक के मुंह की बात नहीं है जो मैं करना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा एक ताकत बन के उभरेगा अगर 2-4 साल इमरान खान को ज़िंदगी ने और साथ दिया और ये किसी किस्म की परेशानी ना रही, तो पाकिस्तान दुनिया में सबसे बड़ी ताकत बन के उभरेगा। और इससे अभी से ही लोग खाइफ हैं, जैसे वो जो अपने आप को सुपर पावर कहने वाला यूएसए है या इंडिया है, वो तो अभी से ही बहुत खाइफ है कि इमरान खान की जो पॉलिसीज़ है, ख़ासकर वो मुसलमानों को जो इकट्ठा कर रहे हैं, तो उससे अभी वो डर रहे हैं। और हो सकता है आने वाले दिनों में जो है हमारे प्रेसिडेंट यूएसए जो है वो पाकिस्तान का दौरा भी करें खान साहब को मिलने के लिए, हो सकता है, इसमें अभी कन्फर्म नहीं है कोई। दूसरे नंबर पर तरक्की की तरफ देखें क्या हो रहा है। जो एक सियासतदान है और एक लीडर है ना, नवाज शरीफ या जरदारी, ये सियासतदान थे, इन्होंने सियासत की उसकी वजह थी, इन्होंने सियासत लोगों की फलाह के लिए, मुल्क की फलाह के लिए नहीं की, इन्होंने पैसा ये इनका कारोबार है, उन्होंने पैसा बनाने के लिए सियासत की। इमरान खान एक लीडर है, उसको सियासत से कोई लेना देना नहीं है। उसको दुनिया उस वक्त भी जानती थी जब वो 17-18-20 साल का था, वो उस वक्त भी जानती थी, उसके उस वक्त भी इतने ही फैन होंगे जितने आज हैं, लेकिन उस वक्त आप काउंट नहीं कर सकते थे, ना कोई फेसबुक था ना या कोई और ऐसा मीडिया था जिसपे आप काउंट करते कि उसके कितने फैंस हैं। फैंस उसके उस वक्त भी थे, उसके दौलत उस पर उस वक्त भी आशक थी, हाँ जी, दौलत उसकी, उसको एक दफ़ा कहता है कि भाई मुझे अपने कैंसर हॉस्पिटल के लिए पैसे चाहिए पूरी दुनिया से, अब वो कहने की ज़रूरत ही नहीं रही, अल्लाह पाक ने ऐसा सिलसिला बना दिया कि वो चंदा वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, वो फ्लाई काम चल रहे हैं जो उसने शुरू किया। मैं तो उन्होंने, मैं थोड़ा सा उसका पुराना प्रोजेक्ट, और आज भी चंद दिन पहले उन्होंने, कल परसों 9 तारीख को जो 9th February था, उन्होंने शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया, उसमें भी उन्होंने लोगों से दरख्वास्त किया कि सारे लोग मिलकर दरख्त लगाएं। देखिए एक छोटा सा एक प्रोजेक्ट था हमारा बिलियन ट्री का, उस पर लोगों ने बहुत सारे एतराज़ात भी किए, लेकिन बिलियन बिलियन जो ट्री था, वो जो दरख्त लगाए गए, उसकी वजह से आज देखें मौसम जो है उसमें कितनी तब्दीली आ गई। लोग कहते हैं तब्दीली कहाँ है, तब्दीली आ गई है, वो इस तरह से कि बारिश हो रही है इस मौसम में और स्नो है पहाड़ों पे, इतनी बर्फबारी हो रही है, ये आम सी बात नहीं है। पिछले सालों में ये पानी की किल्लत की वजह से आपको बिजली के लिए मसले पैदा हो रहे थे या कोई और मसला पैदा हो रहा था, तो ये जो स्नो है ये भी आप समझे एक सरमाया है हमारे मुल्क के लिए, जब मेल्ट होगी स्नो पानी बनेगा, वही दरियाओं में गर्मियों में पानी आएगा, समंदर में तक पानी का जो एक भाव रहेगा उसमें से आपकी खेती बाड़ी का काम चलेगा और पाकिस्तान में बेशुमार खुशहाली इस पानी की वजह से आएगी। जहाँ तक डैम की बात है, आज आपने वो देखा कि भी वो मैंने देख रहा था वो इधर टोरंटो में भी 17th March है शायद, जब वो हमारे टोरंटो में भी एक प्रोग्राम होने जा रहा है जिसमें हम डैम के लिए पैसे इकट्ठे करेंगे। डैम बहुत ज़रूरी है, जो पिछली कई गवर्नमेंट ने हमें ये सहूलत नहीं दी या उस वक्त ही बना लेने चाहिए थे ताकि आज की ज़रूरत पूरी की जा सके, बिल्कुल बजाय कि ज़रूरत सर पे आ जाए और हमारे हम नंगे हो जाए फिर उस वक्त काम के लिए ढूंढे, उस वक्त बागें को काम करने से काफ़ी 100-100 साल पहले वो जो है उसको प्लान करना चाहिए कि हमारी आने वाले दिनों की ज़रूरत क्या है। लाहौर सारे में लोग जो हेपेटाइटिस बी की बीमारी है उसकी वजह से, बल्कि पूरे पाकिस्तान में ये इतनी बीमारी फैल गई कि लोग मर रहे हैं, अस्पताल भरे पड़े हैं, किस वजह से, गंदा पानी पीने की वजह से। पाकिस्तान को अगर 70 साल हो गए बने हुए तो नए लाहौर को या नई आबादियों को 50 साल हो गए बने हुए। वो जो इन्होंने PVC वो दूसरे पाइप जो डाले, जो स्टील वाले जो मेटल वाले पाइप इन्होंने पानी के लिए डाले, वो 50 साल बाद गल गया, सारा लाहौर उखाड़ के दोबारा बनाने वाला अगर देखा जाए, क्योंकि वो जो पाइप हैं वो एक तो सीवर की लाइन में से गुजर रहे हैं और दूसरा वो पुराने हो गए, मोल्ड लग गया उनको, वो ख़त्म हो गए। जब हम छोटे थे या पीछे से आज से 15-10 साल पीछे ले जाएँ, तो वो जो हमारे इलाके में लाहौर में जिस इलाके में हम रहते थे वहाँ एक पानी का बड़ा टैंक था जिसको 8 ट्यूबवेल जो थे वो भर देते थे और 24 आवर पानी की सप्लाई होती थी, जिससे ये कहा जाता था अगर रास्ते में से पाइप कहीं डैमेज है तो वो पानी बाहर जाएगा, पानी पाइप के अंदर नहीं आएगा। तो अब पूरे लाहौर में
वो कोई ऐसा निज़ाम ही नहीं है कि जिसमें 24 आवर पानी की सप्लाई है किसी शहर में किसी इलाके में, और जो लाइन है जो पानी की बिछी हुई वो डैमेज है। जब पानी बंद हो जाता है सप्लाई तो वो बाहर का गंदा पानी जो है वो लाइन के अंदर आ जाता है। जब आप घर में मोटर या पंप के साथ पानी को घर लेके जाते हैं वो पानी पीने के काबिल ही नहीं होता, उसको उसकी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है उस पानी को, तो अब वो लोग बीमार हो रहे हैं। तो बजाय उस चीज़ को उस फिक्स करने को, ये बेसिक ज़रूरत है एक हमारी कि पानी होना चाहिए लोगों के पास, उसको परे रख दिया और हमें पुल और सड़कों की तरफ लगा दिया, जिससे बड़ी बड़ी कमीशन मिली होगी और इन्होंने बनाई दूसरी हुकूमतों ने, लेकिन हमारी ज़रूरियात को साइड पे रख दिया गया। तो ये बड़े मसाइल थे जो अब इमरान खान साहब के सामने हैं, वो फेस कर रहे हैं और इनको इंशाल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं कि जब हम इन परेशानियों से बाहर निकल आएंगे और पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम अच्छे लफ्ज़ों से लिया जाएगा। मैं अगर इसको बात को थोड़ा सा और तवील कर दूं आपको बोलने से पहले, कराची में उन्होंने ड्रिलिंग शुरू की है जहाँ पे वो समझते हैं कि भाई यहाँ पे कोई तेल निकल आएगा, तो अगर ये प्रोजेक्ट कामयाब हो जाता है, बेशक ये पुराना ही प्रोजेक्ट था लेकिन काम अभी शुरू किया है इन्होंने, और अगर ये प्रोजेक्ट कामयाब हो जाता है तो हमारे कराची को एक अच्छा मिलेगा, कराची के लोगों को काम मिलेगा वहाँ पर और हम खुद कफील, पाकिस्तान खुद कफील हो जाएगा। तो इसी तरह है। दूसरे नंबर पे अगर आप देखें, वो मैं पढ़ रहा था कभी, अगर वज़ीर आज़म अच्छा है तो मुल्क में हालात बेहतरी की तरफ खुद बखुद चलना शुरू हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह हम तवक्को रखते हैं कि ये गवर्नमेंट जो है ये अच्छे की तरफ लेके जाएगी। हमारा 50 लाख घर जो बना के देना था वो मनसूबा, उसमें काम हो रहा है। जो मेन फोकस कर रहा हूँ मैं, आज अगर कोई मुझसे पूछता है कि कहाँ है तब्दीली, तो मैं हर रोज़ उस दिन का इंतज़ार कर रहा हूँ जिस दिन वो कप्तान जाके एक ईंट लगाएगा कि ये 50 लाख घर वाला मनसूबा शुरू हो गया। 6 महीने गुजर गए, अभी उस पर काम हो रहा है, मे बी अभी भी कुछ थोड़ा सा और टाइम लग जाए। उससे बेशुमार इंडस्ट्री जो है, जैसे कोई लकड़ी का काम है, जैसे किसी ने दरवाजे खिड़की का काम करना है, किसी ने ब्रिक वर्क का है, जैसे सीमेंट का है, बेशुमार इंडस्ट्री का, पेंट का, बेशुमार काम खुल जाएगा। और मैं समझता हूँ कि जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो जॉब की तलाश में, उनको जॉब मिलेगी, उससे हमारी वो भूख जो है इंटरनली अपने कंट्री के अंदर, तो अपने मुल्क के अंदर, उसमें लोगों को रिलीफ मिलेगा। जब आपके पास खाना होगा तो फिर अच्छा हो जाएगा। दूसरे नंबर पे मैंने देखा वो जुल्फी बुखारी साहब है, पिछले दिनों में आपने सुना होगा पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट के नाम से एक नई चीज़ उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, जिसमें 6.25 और 6.75 तक, अगर आपने 5 साल तक कोई सर्टिफिकेट लेके रखनी है तो ये खासकर ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए रखा गया, ताकि ये लोग अपना पैसा उधर इन्वेस्ट करें उन सर्टिफिकेट्स में, और वो पैसा जो है वो तरक्याती कामों में लग जाए, या उस पैसे के साथ जो हम सूद दे रहे हैं। सबसे बड़ी बीमारी जो ये सूद है, वो सूद ही नहीं दिया जा रहा तो असल जर कैसे दिया जाएगा? पहले सूद में से जान छुड़ाएंगे तो फिर ही असल जर की तरफ जाएंगे ना। ये हमारे ऊपर बहुत बड़ा एक पहाड़ की तरह से दूसरी गवर्नमेंट ने खड़े कर दिए हैं, जो इंशाल्लाह ताला बड़ी उम्मीद है कि भी अगर सारी दुनिया में जैसे इमरान खान निकल रहा है और लोग इसका साथ दे रहे हैं, तो बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट आएंगी और इंशाल्लाह ताला ये मसले हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। जी, अब दिखने में आ रहा है कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, PIA हो गया, रेलवे हो गया, उनकी कारकर्दगी बेहतर हो रही है, डैम्स के काम पर तवज्जो दी जा रही है। तो हालाँकि जब भी हमारी बात होती है तो मैं एक बात करता हूँ कि देखें, अगर वो जो माजी में हमारे हुक्मरान थे, अगर वो स्टील मिल और PIA ठीक कर देते तो हम मानते कि उनके अंदर लीडरशिप की, कि ये तो उनका खानदानी काम था अपना, तो ये तो ठीक कर सकते थे ना वो, चलो बाकी कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, क्योंकि उनका इंटरेस्ट ही नहीं था, उनका ज़ाती इंटरेस्ट नहीं है। वो लोग देखिए, अगर आप, मैं किसी एक का नाम लेता हूँ, जैसे नवाज शरीफ है, अगर उसका बेटा को बिजनेस करता और कामयाब हो जाता, कोई तो गुर इस्तेमाल करता ना, वो गुर हमारे किसी और बंदे को क्यों नहीं दिया जाता, यार तुम भी कोई ऐसा काम करो जिससे आप लोग भी कामयाब हो जाए। हाँ, या खैर खकान अब्बासी साहब की एयर ब्लू जो है, देखो अगर वो कामयाब हो सकती है, ये क्यों नहीं, ये क्यों नहीं होता? लेकिन अभी सुना आपने, देखा होगा शायद न्यूज में, अभी ये अदारे जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, नहीं ठीक हो रहे, सिर्फ चीज़ वही थी जो कप्तान बार बार कह रहा था कि ईमानदारी आपस में ले आओ। मैं अपनी सारी कौम से बार बार कहता हूँ, मैं अपने आप में भी ये बात कह रहा हूँ, पाकिस्तानियों सबसे कह रहा हूँ, अपना फार्मूला बना लो कि सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना। अगर सिर्फ एक लफ्ज पे, सच पे हम लोग खड़े हो जाए, जब सच बोलेंगे हम कोई अपने अंदर की बुराई दूसरे को बता नहीं सकते ना,
आप बुरा अपने आप को तो नहीं करोगे कि भी मैं बुरा हूं, तो जब सच बोलना शुरू कर दोगे तो आप बुरे से वैसे ही बचना शुरू कर दोगे। जब आप बुरे से बचोगे, वो जो रिश्वत है, वो जो पैसा आता हुआ बहुत अच्छा लगता है, कभी उसको देखो कि जिसके पास से अल्लाह मियां की पकड़ में आ गया, जैसे नवाज शरीफ पकड़ में आ गया। कप्तान ने कहा जी नो डील नो डील, इनको नहीं छोड़ा जाएगा, इनके साथ अगर इन्होंने पाकिस्तानी कौम का पैसा खाया है तो इनको उसका हिसाब देना पड़ेगा, हम इनको बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे और इंशाल्लाह ताला उनसे भी पैसा रिकवर किया जाएगा। ये जितने बैठे हैं जरदारी और ये जितने नवाज शरीफ हैं, इनसे पैसा इकट्ठा किया जाएगा और गवर्नमेंट इंशाल्लाह ताला अपने पैरों पर खुद खड़ी हो जाएगी। कमरान साहब, अगले सेगमेंट में डॉक्टर आशीष से बात करेंगे और फिर एक सेगमेंट में आपसे फिर बात करेंगे। ये डील और डील पर थोड़ी सी बातें आ रही हैं और इस पर मजीद बात करेंगे। नाज़रीन, एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कल्चर शॉक, तीसरा सेगमेंट। हमारे मेहमान आज डॉक्टर आयशा और कमरान अली साहब ने काफ़ी तफसील से रोशनी डाली और वाकई नज़र ही आ रहा है, अगरचे के बहुत ज़्यादा इस वक्त मसाइल हैं और मीडिया भी बहुत कीचड़ उछाल रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है कि वो भत्ते बंद हो गए हैं, इन्होंने जो गैर ज़रूरी इश्तहारात की कीमतें थीं, बहुत ज़्यादा पैसा गवर्नमेंट दे रही थी उन्हें अंडर हैंड, एक किस्म का रिश्वत, वो बंद हो चुकी है। और इसके अलावा जनाब बहुत से जो बिज़नेस टाइकून्स थे, मलिक रियाज़ जैसे, वो भी पैसा लगा रहे थे, वो खुद फंसे हुए हैं, तो वो तो बहर उन्होंने चीखें मारनी और वो एकदम 6 महीने कहाँ 40 साल की बदनवानियाँ और जो है ना, और एकदम जो है मीडिया कहता है कि जी आप 6 महीने आप कुछ करके क्या करें, उनके पास कोई अलादीन का चिराग है कि वो रगड़े और जिनको कहें कि ये सारे काम अपनी टीम ले आओ और ये ठीक कर दो, बेचारे कर रहे हैं, करें टाइम लगेगा। एनीवेज डॉक्टर आयशा, इसके अलावा हम चलिए, एक तो हमने आपके प्रोग्राम को कवर किया, इसके अलावा जो आपका ये है रेडएक्स बिजनेस ग्रुप, ये क्या कर रहा है और आपका क्या प्लान्स हैं इसके बारे में? एक्चुअली ये मेरी कंपनी है, लेकिन 20 ईयर्स ओल्ड कंपनी है, दुबई से इसका कंपनी का नाम था अमेरिकन कंसल्टेंसी फर्म। सो हम लोगों ने ये तकरीबन जब मैं अपना जब MBA कंप्लीट किया, जब शादी के बाद हम लोग मूव हुए 2000 में दुबई, तो वहाँ पे हम लोगों ने एक बिजनेस स्टार्टअप कंसल्टेंसी फर्म हम लोगों ने ओपन की, अपना बिजनेस स्टार्ट किया। वहाँ पे अल्फरदान सेंटर में हमारा ऑफिस था और नीचे नीचे ऑफिस था, ऊपर घर भी था, तो ऐसा ब्यूटीफुल एरिया बहरा कॉर्निश टॉप का एरिया था। उसके अंदर हम लोग बिजनेस कंसल्टेंसी फर्म प्रोवाइड करते थे ऑल ओवर द वर्ल्ड, डिफरेंट काइंड ऑफ कैटेगरीज के हम लोग अपने क्लाइंट लेते थे, जिनको सैलून बनाना है, वेयर हाउस के लिए चाहिए, वहाँ पे कोई इंडस्ट्रीज स्मॉल इंडस्ट्रीज खोलनी है, फिर वहाँ पे लॉन्ड्री चाहिए या कन्वेंस स्टोर चाहिए, फिर बुटीक है, लाइक मॉल्स हैं, स्ट्रिप्स मॉल्स हैं छोटे छोटे, और बहुत बिजनेस की एवरी काइंड ऑफ स्टाफ जो भी आप बिजनेस उन्होंने करना था, तो वहाँ से वो लोग बताते थे कि हमें दुबई सेटल होना है, तो हमारे से कॉन्टैक्ट करते थे। ब्लू एरिया में हमारा ऑफिस था, 7 साल वहाँ पे ऑफिस रहा है, फिर UK में भी हमारा ऑफिस था, तो इंडोनेशिया में भी, तो वहाँ से हम लोग क्लाइंट लेते थे, एडवर्टाइजमेंट करते थे, तो जो लोग इंटरेस्टेड होते थे दुबई के अंदर बिजनेस करने के लिए हमसे कॉन्टैक्ट करते थे, तो हम वहाँ से फिर उनका पूरा प्रोसेस होता है। दुबई के अंदर आपको पता होगा स्पॉन्सरशिप का प्रोसेस होता है कि वो कफील ढूंढना होता है, फिर बताका चाहिए होता है वहाँ पे, पासपोर्ट उनका उसके पास होता है, रहना होता है, फिर वहाँ पे पूरा एक लाइक बिजनेस बना के फिर लैंडिंग करनी होती है, फिर आपको पता है वहाँ से निकल के दोबारा लैंडिंग करनी होती है, प्रोसेस तो एक दुबई का है। तो तकरीबन 3-4 महीने एक क्लाइंट के ऊपर हमारे लग जाते थे, तो तकरीबन 500 से ऊपर हम लोगों ने क्लाइंट सेटल किए हैं वहाँ पे और उनकी इंडस्ट्रीज बनाई हैं, स्मॉल बिजनेस से लेके लार्ज बिजनेस, लाइक 100,000 दिरहम से लेके $1 million तक से अब हमने इंडस्ट्रीज के लिए और क्लाइंट्स के लिए काम किया है और उनको सेटल डाउन करके दिया वो दुबई के अंदर बड़े अच्छे तरीके से। और इस तरीके से हमारा कॉन्टैक्ट भी थे शेख और इन्वेस्टर्स के साथ जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, और हम लोगों ने जब मैं वहाँ पे लैंड किया था दुबई के अंदर, तो मेरे सामने जायद रोड था, बुर्ज खलीफा मेरे सामने ही वो बना था, वो पूरी एरिया मेरे सामने डेवलप हुआ है, बुर्ज अल अरब था वहाँ पे जो लाइक सी के करीब है, लेकिन बाकी जो एरिया वो मेरे सामने ही बना है। तो इस तरह करके हम लोगों के सामने दुबई बना और फिर जो इन्वेस्टमेंट हुई वहाँ पे लोग लेके आए, तो हम लोग उनमें से बिजनेस एक हब है, दुबई एक बिजनेस हब है, हम लोग उनके इन्वेस्टर्स में से एक थे जिन्होंने उनको बिल्ड करने में UAE को या शारजाह दुबई को बिल्ड करने के अंदर एक पार्टिसिपेशन की है, तो माशाल्लाह बड़ा अच्छे कॉन्टैक्ट अभी भी हैं, अभी भी मेरा प्लान है। तो उस लिहाज से फिर हम लोग मेरे जो कंपनी थी
मैं यहाँ पे आई जब मैंने आपको बताया था मेरा एक प्लान था कि मेरी एक मैंने एक एज अ मिशन ह्यूमैनिटेरियन कॉज के पर वर्क करना था। मैंने डॉक्टरेट किया तो सारा काम वो मेरा एक्स जो है ना हस्बैंड संभालता था, लेकिन अब ये कि मैं उस दुबई कंपनी को दोबारा से मेरी लाइका लॉन्च करना चाह रही हूँ। तकरीबन 5 साल से वो कंपनी मेरे अपने एम्प्लॉज संभाल रहे थे, तो मैं उसको लॉन्चिंग के लिए मैंने एक जबरदस्त किस्म का प्लान लेके आया। तो उसका मेरी कंपनी जो यहाँ पे कनाडा के अंदर काम कर रही है 10 साल से, उस कंपनी का नाम है रेडएक्स बिजनेस ग्रुप, तो उसको एक जबरदस्त किस्म के मोड़ दे के लॉन्च कर रही हूँ। उसमें ये है कि मेरी एक हम लोग सर्विसेज दे रहे हैं, सबसे पहले तो हम सर्विसेज दे रहे हैं कनाडा के अंदर मार्केटिंग की फुल प्रमोशन, बिजनेस स्टार्टअप प्लान बना के देना, टेम्पलेट्स प्लान बना के देना, आइडिया, फाइनेंशियल प्लानिंग एडवाइस देना, फिर उसके अलावा जितनी किस्म की बिजनेस रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट लाइक बिजनेस स्ट्रेटजी है बिजनेस को अप्लाई करना, उसके लिए मार्केटिंग स्ट्रेटजी, मैनेजमेंट स्ट्रेटजी है। मार्केटिंग स्ट्रेटजी के अंदर हम लोग हर चीज़ बना के दे रहे हैं कि आपको प्रमोशन कैसे करनी है, कैसे आप लोगों ने लॉन्चिंग करनी है अपने बिजनेस की, और किस तरीके से आपने बिजनेस प्लान है, जिस कार्ड हो गए, फ्लायर हो गए, फिर इसके अलावा वेबसाइट बनानी, फिर इसके अलावा आपके प्रिंट मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया, फिर मार्केटिंग की किस तरीके से यूट्यूब है, डिफरेंट किस्म चैनलिंग है, उससे पहले जो फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होती है। अब स्टार्टअप बिजनेस है और अगर नया बिजनेस है अगर वो फाइनेंस चाहिए तो उसके लिए अरेंजमेंट करके देना है। सपोज आपने अगर सैलून बनाना है या रेस्टोरेंट बनाना है तो उसके लिए फाइनेंस की इक्विपमेंट की बी लेंडर्स भी हैं, सी लेंडर्स, ए लेंडर्स हो गए, बैंक हो गए, अगर आपका अच्छा वो स्कोर है या अच्छा आपकी पास थोड़ा सा लाइक का बजट है आपका अच्छा, तो अगर नहीं भी है तो उसको भी हम प्रोवाइड करके दे रहे हैं। इक्विपमेंट के ऊपर अलग से वो बजटिंग वो जो हम प्रोवाइड करते हैं फाइनेंस, और फिर जगह या स्पेस के ऊपर अलग से। तो हमारे पास बड़े जबरदस्त किस्म की पूरी टीम है जो काम कर रही है, फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं, फाइनेंशियल लाइक एनालिस्ट हैं, वो सारा काम कर रहे हैं, एनालाइज करके सारा प्रोजेक्ट बना के देते हैं, और फिर उसके बाद प्रमोशन में हमें मेरी कंपनी मैं साथ देती हूँ रेडएक्स की, और फिर उसको लॉन्च करना, फिर लॉन्च करने के लिए फिर बाकायदा उसकी प्लानिंग करना। लॉन्च क्या होता है? प्रमोशन लॉन्च करना, कोई चीज़ आप बाजार में लेके आ रहे हैं, ब्रांड लेके आ रहे हैं, तो ब्रांड लेके आ रहे हैं तो उसको आपके पास हर चीज़ कंप्लीट हो गई है। अब लॉन्चिंग इज़ अ मेन थिंग कि किस तरीके से क्लाइंट को ट्रैक किया जाए, किस तरीके से मार्केट में उसको लॉन्च किया जाए कि उसका नाम बने कि ये ब्रांड, ये कंपनी है और उसको लोग आए पहचाने, या रेस्टोरेंट है तो रेस्टोरेंट थोड़े अरसे में उसको इतनी जल्दी उसकी वो रिकवर करना। तो हम लोग इस किस्म की प्रमोशन और ब्रांडिंग लेके आते हैं जिसका हमारा जो इमेज है, जो स्लोगन है, इन्हेंस योर इमेज and enhance your clientele, double your clientele, increase your increase your income. So अगर आप enhance अपना image करेंगे, अपना image, अपने profile का image, business का image अगर enhance करेंगे तो automatically आपका clientele double होगा, आपकी customer आई double होंगे, तो automatically जब customer double होंगे तो double द income हो जाएगी। तो एक franchise पर एक restaurant बनेगा तो उसको हम franchising भी करके देते हैं। अब गलीटोज हैं वो हमारे मेरे बड़े अच्छे भाई हैं, मेरे आंखों के सामने जो नवीद भाई हैं वो उसके हमारे financial analyst हैं, बहुत मदद किस्म के वो टॉप के लेवल के हमारे कंसल्टेंट हैं। अब उनके जो गलीटोज हैं, उन्होंने 5 साल के अंदर गलीटोज को कहाँ तक पहुँचा के दिया है, तो वो मेरे सामने ही हम लोगों ने उसके अंदर प्रमोशन भी की, उसकी साथ भी दिया, हर वक्त उनके साथ होते हैं, हर वक्त उनके सब मुख्तलिफ कामों में, मुख्तलिफ चीज़ों में। तो गलीटोज के अंदर हमारे भी काफ़ी काम हम लोगों ने किया है, फिर पैराडाइज चिकन वो लेके आ रहे हैं, इस तरह करके काफ़ी सारे। फिर एक और दुबई की कंपनी है, बेट्सोस का नाम है, वो एक लॉन्च करना चाह रही है यहाँ पे कॉफ़ी शॉप, जैसा सेकेंड कप है, जैसा टिम हॉर्टन है, तो उसके भी हम लोग हेल्प कर रहे हैं। तो अब इन सारी चीज़ों के लिए मैंने स्पेशल एक बनाया है, GTA एक ग्रुप बनाया है, मीटअप ग्रुप बनाया है, GTA स्टार्टअप प्लान। तो उसके अंदर मेरे 1000 के करीब मेंबर्स हैं, वो हम लोग एवरीडे मीटिंग्स करते हैं, प्रमोशंस करते हैं डिफरेंट किस्म के, अब हम लोगों ने वो सेमिनार करने हैं, और फिर काफ़ी ज़्यादा लोग जो मेरा बिजनेस का प्लान है उसके अंदर ये कि सबसे पहले ज्वाइन आवर टीम एंड बी आवर पार्टनर। ज्वाइन आवर टीम में ये होगा कि अगर आप हमारी टीम में आते हैं, ज्वाइन करते हैं, तो सेल्स पर्सन भी आप काम कर सकते हैं, आपको इंसेंटिव दिया जाएगा, फ्री किस्म की प्रमोशन, फ्री किस्म का आपके प्रोफाइल इमेज होगा, फ्री किस्म की काफ़ी ज़्यादा जो कैटेगरीज हैं वो फ्री सर्विसेज दी जाएंगी, और इसके अलावा अगर आप फॉर्म फिल कराएंगे तो हर फॉर्म फिल कराने का आपको उसके सेल्स का कमीशन दिया जाएगा और वर्क साथ दिया जाएगा। अब बी आवर पार्टनर भी है कि हम लिस्ट ऑफ इंडस्ट्रीज, अब हमारे वेबसाइट पर जाकर देखें, वेबसाइट का नंबर है redx7.com, हम लिस्ट ऑफ इंडस्ट्रीज जो है बिजनेस 1000 के करीब हमने सॉफ्टवेयर लिया है, वो हम 1000 के करीब उस लिस्ट ऑफ इंडस्ट्रीज को उसके अंदर पैचअप कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, और वो जब भी कोई पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड ढूंढेगा गूगल पे जाके कि हमें रेस्टोरेंट देखना है कनाडा के अंदर, कोई लॉयर देखना है, फाइनेंशियल एक्टिविटी एक्ट्रेस देखना है या एनालिस्ट देखना है, तो ऑटोमेटिकली हमारे रेडएक्स पॉपअप होगा और उसके ऊपर हम जाके वो पेजेस के ऊपर हर किस्म के एक्टिविटी जिसके अंदर हर चीज़ इंक्लूड होगी, मेडिकल हो गया, जिसके अंदर लॉयर हो गया, फाइनेंशियल
एनालिस्ट हो गया, फाइनेंशियल लोन प्रोवाइडर, ग्रांट प्रोवाइडर, एवरीथिंग हम उसके रेस्टोरेंट, एवरीथिंग, सैलून, जो भी आपको ज़रूरत है वो सारे बिजनेसेस हम लोग उसके बाद 1000 के करीब डालना चाह रहे हैं। तो वो हमारे साथ आजकल मीटिंग्स हो रही हैं और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया हमारे इस मेरे इसको लॉन्चिंग को, मेरे इस प्लान को उन्होंने। तो अब ये कि एक मेंबरशिप फॉर्म भी है जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ। मेंबरशिप फॉर्म में हम बहुत ज़्यादा ऐसे इंसेंटिव लेके आ रहे हैं जिससे फ्री ऑफ सर्विसेज हैं, जितने भी हमारे पास बिजनेस हैं वो सारे फ्री ऑफ सर्विसेज देना चाह रहे हैं। इसके अलावा विड्रॉ है, लाइक उम्रे का टिकट है, फिर क्यूबा का टिकट पैकेजेस हैं, डिफरेंट किस्म के विजिटर पैकेजेस का विड्रॉ है, फिर 20 एक्सपेंसिव गिफ्ट्स का है, जो अगर ज्वेलरी वाले हैं वो तो वो देना चाह रहे हैं कि हम लोग आपको जो है ना वो वॉच या डायमंड की रिंग जो है ना वो आपको गिफ्ट देंगे, फिर डिफरेंट किस्म की बहुत 10 किस्म की हम लोग प्लानिंग के लेके आ रहे हैं जिसको बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं लोग। बस टाइम और टीम का एक बहुत इफेक्टिव किस्म की हमें प्रमोशन लेके करके जिसकी वजह से हम टुगेदर काम करके, तो 1-2 महीने लगता कि इंशाल्लाह ताला ये टॉप ऑफ द वर्ल्ड ये कंपनी होगी। और इसके अलावा स्पेशली हम लोग इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं दुबई के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी करना चाह रहे हैं, जो मैं नेक्स्ट सेगमेंट में थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। सॉरी मैंने थोड़े टाइम में इतना तेज तेज बोला और नहीं, बड़ा अच्छा आपने ये एक्सप्लेन किया। और ये बताइए कि इस वक्त जो बिजनेस के हालात दुबई में कैसे हैं, बेहतर है? दुबई में थोड़ा पहले तो आपको पता रिसेशन आया था जिसकी वजह से थोड़ा सा लोग भाग गए थे और उनमें हम लोग तो उनमें से नहीं थे क्योंकि हम लोगों ने लैंडिंग की थी, लेकिन काफ़ी मार्केट वैल्यू डाउन हुई थी टोटल। अब दोबारा सेटल डाउन हो रहे हैं, अब दोबारा से इन्वेस्टर्स दोबारा दुबई के अंदर दाखिल हो रहे हैं। जिस तरह एक होते हैं वाइब्रेशन होती है, वेव होती है, तो इंशाल्लाह हम लोग दुबई से इन्वेस्टर्स लेके आ रहे हैं, कब वहाँ से कॉन्टैक्ट कर रहे हैं हम दुबई की इंडस्ट्रीज हमारे प्रोडक्ट्स के बिहाफ पे एज अ प्रमोशनल एक्टिविटीज हमारी आप लॉन्च करें, और काफ़ी सारे वो यहाँ पे भी आ रहे हैं। तो हम थोड़े से ब्रैम्पटन के भी हम लोग एक इन्वेस्टर्स लेके आ रहे हैं, कुछ वहाँ पे भी हम इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। तो दुबई का टूर भी है, फिर पाकिस्तान का टूर है, तो इस तरह करके। लेकिन मेन जो हमारा ये कंपनी है, इस कंपनी का मेन मकसद है कि इन्हेंस योर इमेज। अगर आप एज अ इंडिविजुअल अपना इमेज इन्हेंस करना चाहते हैं या एज अ बिजनेस इमेज इन्हेंस करना चाहते हैं तो मेरे प्लेटफॉर्म पर, मेरी कंपनी के प्लेटफॉर्म पर आएँ। ओके, सेम थिंग आई अप्लाइड ऑन माई लाइफ, इन माई लाइफ, वो ये कि मैंने अपनी खुद ब्रांडिंग की है, अपने खुद अपने लाइक इमेज को इन्हेंस किया। आज मैं इस मुकाम पर हूँ कि जो भी मैं स्टार्ट करती हूँ, जैसा इमरान खान को ले ले माशाल्लाह, और जिस तरह बड़े बड़े जो लोग हैं जो उन्होंने अपना काम किया है उनके बेस पे कोई भी चीज़ स्टार्ट करते हैं तो लोग अप्रिशिएट करते हैं उस चीज़ को और आपके कंट्रीब्यूट करते हैं आपके साथ। इस तरीके से इस चीज़ को अप्रिशिएट किया जा रहा है और इंशाल्लाह और 1000 हम विद इन 2-3 मंथ्स हम लोग 1000 जो है बिजनेसेस लॉन्च करेंगे और पूरे के पूरे जितने भी ऑल ओवर द वर्ल्ड है उन सबको प्रमोशन मिलेगी, वो सब उस बिजनेसेस को उन लोगों को देख सकेंगे जो हमारे प्लेटफॉर्म पर अपनी प्रमोशन अपन ब्रांडिंग करेंगे। सो आप लोग ज्वाइन करें, आप मेरे साथ आए करके मैं आप लोगों के पास आऊंगी इंटरव्यू के लिए और डिफरेंट किस्म के लाइव प्रोग्राम लेके प्रमोशन लेके, तो आप लोग मुझे ज्वाइन करें और मुझे कॉल करें। मेरा नंबर आपको पता है 416-455-2206 और मैं प्रेजिडेंट हूँ एडर्स बिजनेस ग्रुप की, हमारी टीम है पूरी, वो काम कर रही है। राइट, तो मेरा ख्याल है कि ये जो आपका जो बिजनेस ग्रुप है ना, इसकी एक्टिविटीज को पाकिस्तान तक भी बढ़ाना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी ग्रोइंग इकॉनमी है, exactly. उसके अंदर जाहिर है आबादी भी ज़्यादा है और काम करने वाला भी बहुत है और मिसमैनेजमेंट चूँकि बहुत ज़्यादा रही है, लिहाजा इस वक्त बहुत से सेक्टर्स हैं, बेतहाशा सेक्टर्स हैं जिनको एस्टेब्लिश। और बार बार इमरान खान जब जी जाते हैं वहाँ मिसाल देते हैं चाइना की, कि जिसने बहुत कम वक्त में गुरबत की पॉवर्टी लाइन से लोगों को उठाया। एग्जैक्टली और वो आज भी पाकिस्तान में जो मेरा पाकिस्तान में मेरा जो है वो एक्सपो हम लोग करना चाह रहे हैं, स्पोर्ट्स और डिफरेंट किस्म की इंडस्ट्रीज को हम लोगों ने इनवाइट किया मैंने, तो अब ये कि उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा, एटलीस्ट 6 मंथ्स का हम लोगों का पूरा बजट है क्योंकि हम लोग तो शायद तेज हैं वहाँ पे लेकिन पाकिस्तान के थोड़े स्लो लोग हैं। तो मेरा ये कि डिफरेंट किस्म के बिजनेस जिस तरह वो हो गई लाइक वो सैलून का हो गया स्टाफ, फिर सर्जरी के जो इक्विपमेंट्स हैं, जो हमारी सब टॉप ऑफ द वर्ल्ड जो है हमारी वो स्पोर्ट्स की चीज़ें हैं, सर्जरी की चीज़ें जो ऑटोमेटिकली यूके जाती हैं और यूके से उस दूसरी कंपनी का यूके की कंपनी के लेबल लग के वो यहाँ पे आती हैं, पाकिस्तान का कोई जिक्र नहीं है। तो मेरा पूरी कोशिश है इन्वेस्टमेंट इनके साथ मैं जिक्र कर रही थी कि हम वो वहां जाकर डायरेक्ट हाँ बायर ढूंढे, यहाँ पे उनके बायर ढूंढे जो इंडस्ट्रीज वहां पे हैं ताकि मुल्क को फायदा हो, हमारे स्पोर्ट्स के जो बायर हैं वो यहाँ पे ढूंढे नॉर्थ अमेरिका में, सिर्फ ये नहीं कि कनाडा में, यूएसए में भी। तो ये मेरा प्लान चल रहा है, फिर इसके 2-3 और भी मेरे प्रोजेक्ट है, मैं ऑलरेडी पिछले साल गई भी थी तो वो मैं एक्सप्लेन करूंगी किस तरीके से गई थी, अगर वो ये हमें इजाजत देंगे तो हम थोड़ा बताएंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन प्रोग्राम में देखिए डॉक्टर आयशा ने बड़ी तफसील से बताया कि उनका जो रेडएक्स बिजनेस ग्रुप है वो बिजनेस की प्रमोशन और आपकी प्रोजेक्शन के लिए क्या कुछ कर सकता है, तो इनके साथ आप शामिल हो, नंबर इनका नोट कर लीजिए। अगले सेगमेंट में हम फिर कामरान अली साहब से बात करेंगे कि मजीद 1-2 ऐसे टॉपिक्स हैं पाकिस्तान के, उन पर डिस्कस करेंगे, एक वक्त के बाद हाजिर होते हैं।
जी नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं कल्चर शॉक, आखिरी सेगमेंट। डॉक्टर आयशा ने बड़ी तफसील से बताया उनका जो अपकमिंग इवेंट्स हैं, एक तो इंटरनेशनल वुमेंस डे का है और जिसमें अवार्ड्स वगैरह भी होने हैं, फैशन शो परफॉर्मेंसेस, ये होगा जनाब मार्च 8 को और गैलेक्सी ग्रैंड कन्वेंशन सेंटर में, 200 एडवांस बोलेवार्ड ब्रैंटन में, $50 जो है एंट्री टिकट है, डिनर है और इसमें उसको दिखा देते हैं, इनको एक्नॉलेज कर चाहिए, ये हम दिखाते रहेंगे। अच्छा, उसके अलावा कमरान साहब से भी बात हुई। कमरान साहब से अभी हम थोड़ी सी मज़ीद बात। कमरान साहब, ये बताइए, क्या आप समझते हैं कि मीडिया इस वक्त मुस्बत किरदार अदा कर रहा है? क्योंकि बाज़ औक़ात मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा वो एकदम क्रिटिसिज्म शुरू कर देते हैं, हालांकि आपको पता ही है कि पिछला दौर कितना एक 30-35-40 साल की खराबियाँ हैं जिसको वो उन्होंने अब ठीक करना शुरू किया। इसमें थोड़ा सा कम अज़ कम इसके नतायज 10 साल बाद ज़ाहिर होंगे, कम अज़ कम, तो वो 6 महीने बाद। हसन निसार साहब क्या आपने देख लिए, 2, उन्होंने 3 क्या इंटरव्यूज दिए थे, मुझे गलती हो गई, मुझसे ये हो गया, मैं माफी, उप तो भाई ये क्या मतलब, ये कि समझ मुझे तो आती नहीं कि ये एकदम से गिरगिट की तरह क्यों रंग बदलते हैं। देखिए जी, पिछली हुकूमत में जब आप, दो तरह के काम होते हैं, एक तो काम ये है कुछ करके दिखाया जाए, एक होता है करना कराना, कुछ नहीं, कुछ वैसे ही दिखाया जाए। ये जो मीडिया ना कुछ वैसे ही दिखाने वाला है, जिसे सुबह जब जैसे ही शाम होती है तो उनको अब किसी ना किसी टॉपिक के पे कोई प्रोग्राम करना है, और वो अदारे जो चल रहे हैं जिसमें बहुत सारे, ये आजकल तो कितने चैनल्स बन गए, गवर्नमेंट ने उनको बड़े लंबे लंबे बजट दिए, बड़ा लंबे लंबे इश्तहारात के पैसे दिए, और उनको उनसे फेवर लेने के लिए उनको नवाजा जाता रहा बहुत सारा। और ये पैसा कहाँ से इस्तेमाल होता है? ये पैसा हमारी आवाम के टैक्सेस का पैसा है। आप उसको ऐसे फेंक रहे हो कि सिर्फ आपकी तस्वीर लग जाए, इवन लटरीन के इश्तहार के ऊपर भी आपने जाकर शहबाज शरीफ की तस्वीर लगा दी कि ये मैंने बनवाया या बोर्ड मेरा लगा हुआ कि यहाँ पे ये चीज़ है, अंदाज़ा ही दिया कोई इनको। वो अगर वो पोल्ट्री का काम करता है तो उस पर अपनी तस्वीर लगा देते, कोई काम होता है तो उस पर अपनी तस्वीर लगाने के लिए, अपने इश्तहारबाजी के लिए। गरीब आवाम का पैसा, जिनके पास पानी पीने को नहीं है, जिनके पास दवाई नहीं है, उनका इलाज आपने देखा पिछले 6 माह से, 6 माह हो गई हुकूमत के, हर चौथे दिन नजर आ रहा था कोई रेड़ी पे औरत बैठी आ रही, उसने बच्चा जान दिया सड़क पे, कभी कभी कहीं कोई मसला हो गया। ये हमारी गवर्नमेंट जो आई है PTI की, बेसिक इशूज पे काम हो रहा है। अब बेसिक इशूज पे जिसने काम करना है, जिसने पैसा काम पे लगाना है, उसके पास इश्तहारा देने को पैसा नहीं है। ये जो हसन सार हो गया, हारून शी साहब हो गए, या दूसरे तीसरे एंकर, वो एंकर जो जिनके मैं नाम ही नहीं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनको तो मैं देखता ही नहीं, सुनना तो बहुत दूर की बात, ये सारे अपने जो इनके इश्तहार खत्म हो गए, इनके पैसे खत्म हो गए। अब जियो कह रहा है भी उसके पास मुलाजमा उनको देने के लिए पैसे नहीं है, तनख्वाहें देने के भी पैसे नहीं है, लोग उनके माइक उठा रहे हैं, उनके प्रोग्राम शुरू होते हैं, जैसे ही कोई कॉन्फ्रेंस शुरू होती है तो वो लोग आ जाते हैं, जी ये समा का है, ये जियो का, उठा लेते हैं सारे माइक। क्यों? वो एहतजाज में लोग कहते हैं जी हमारी तनख्वाह नहीं दी इतने माह से, है नी? किस बेस पे आपने ये बिल्डिंग खड़ी कर ली? आपने बिल्डिंग खड़ी की लोग गवर्नमेंट के इश्तहारों पे, है नी? अब जब गवर्नमेंट ने इश्तहार खत्म कर लिया तो ये सारे क्लैप्स हो गए, सारे ये जितने चैनल बने हुए हैं। अब गवर्नमेंट जो पहले खड़ी थी वो इनकी बातों में खड़ी थी, इनके लफज बिकते हैं, इनका असल में मुजरम मैं तो कहूंगा कलमकार, जैसे किसी जमाने में सहाफी जो लिखता है अखबार में, वो मुजरम, अगर वो गलत लिखे तो उस कौम का वो मुजरम है, उसको तो कत्ल कर देना चाहिए। अब ये TV पे बैठे एंकर और तबसरा नगार जो झूठ भेजते हैं और वो लाइने लेते हैं, वो उधर से मरियम नवाज जो है, वो पिछले दिनों में आपने देखा होगा एक मीडिया पे बड़ा गर्दश किया कि वो उसने व्हाट्सएप पे वो अपने गाइडलाइन दे रही है कि किसको किस ट्रैक में रहना चाहिए, क्या करना चाहिए। ये शामी साहब को किसी को गैस स्टेशन दे दिया, किसी को उम्रे करा दिए, किसी को उम्रे, देखो उम्रे फ्री हो रहे इनके सारों के खानदानों समेत, उम्र फ्री हो रहे। गवर्नमेंट ने इतने लवाजमात इनको दिए हुए थे कि भी इनकी इमारतें बड़ी से बड़ी होती जा रही थी और आवाम मरी जा रही थी। अब जब ये गवर्नमेंट आई है तो सबसे पहली बात यह है कि इन्होंने कहा जी काम करेंगे, कर लो तनकीद। अब ये बैठे एंकर तनकीद करते हैं सुबह से शाम तक, अब इनकी दाल फिर भी नहीं बिक रही, क्योंकि कोई ना कोई काम तो हो रहा है ना। आप देखो हॉस्पिटल में पहले मरीज को बेड नहीं मिलता था, अब मरीज के साथ जितने आए हैं उनको जगह भी मिल रही है और रोटी भी मिल रही है, खाना भी मिल रहा है, रहायश भी मिल रही है, फर्क तो है। हाँ जी, उनको दवाई भी मिल रही है। और बेचारी डॉक्टर यास्मीन राशिद, अल्लाह पाक उनको सेहत दे, सुबाई वजीर है हमारी सेहत की, हर रोज किसी न किसी हॉस्पिटल का दौरा कर रही है। वहां से क्यानी साहब हैं हमारे जो फेडरल मिनिस्टर हैं एजुकेशन, इसके हेल्थ के, वो रोज
इमरान खान साहब खुद किसी ना किसी हॉस्पिटल का दौरा करने निकले होते हैं। ये बेसिक राइट्स हैं अवाम के, आपके मुल्क के जो लोग हैं उनके राइट्स हैं, उनको खाना पीना दिया जाए, उनको उनकी सेहत का ख्याल रखा जाए, उनको तालीम दिया जाए, शेल्टर हाउस बनाए। देखिए जी प्रोजेक्ट ये बनाते हैं सड़क पे तो ले लिया ना, चलो बार बार सड़क पे इन्होंने कमीशन खा ली। इमरान खान का कितना जबरदस्त प्रोजेक्ट है, और जबरदस्त प्रोजेक्ट में ये उस्मान बुज़दार साहब को क्रेडिट दूंगा जिनको सारे ये मुखालिफ हैं। बुज़दार साहब के क्यों ये मुखालिफ हैं, क्योंकि वो वैसे नहीं अभी तक कर रहे जैसे शहबाज शरीफ करता था पैसा लेके, तो जो काम वो करता था जैसे वो लंबे लंबे बूट पहन के तो पानी में घुस जाता था तस्वीरें खींचने के लिए हैट पहन के, तो वो तो उसको कप्तान ने कहा कि गरीबों के लिए काम करना, वो बेचारा गरीबों के लिए उसने साउथ में भी काम कर रहा है, साउथ पंजाब में भी हर तरफ काम कर रहा है। और ये बुज़दार साहब का आइडिया था कि हमने शेल्टर हाउस बनाने जिसमें गवर्नमेंट का एक रुपया भी नहीं लग रहा, आपके टैक्सेस का पैसा नहीं जा रहा। खान साहब के चाहने वालों की तादाद इतनी ज्यादा है कि वो खान साहब ने खुद कहा कि मैं ये खुद ड्यूटी लगा दूंगा, जो मुझसे पूछने आते हैं कि मुझे काम बताओ मैं क्या करूं, मैं किसको खाऊं, जाओ भाई वो शेल्टर हाउस बनाया, जाओ उसकी निगरानी ले लो, गरीबों को खाने खिलाओ। हाँ जी, अब उनको गरीब आदमी, मैंने कई दफ़ा उनके प्रोग्राम देखे, एक बंदा आज़ाद कश्मीर से, उसके पास जॉब नहीं है, तो उसको अगर रावलपिंडी में आके जॉब करनी है तो किसके पास जाए पहले रावलपिंडी में, कोई तो उसको सहारा मिलना चाहिए ना। वो रावलपिंडी में कोई दोस्त होगा, किसी के घर जा कर रहेगा, होटल में रहेगा, इतने तो पैसे उसके पास है नहीं कि वो होटल में रह ले, दोस्त है नहीं, अब वो शेल्टर हाउस में आके रह लेता है, सुबह जाता है वहां से काम करता है, शाम को 100, 200, 500 हज़ार उसकी जेब में होता है, वो अपने माँ बाप को भेज सकता है। इसका बेहतरीन बहुत फायदा हुआ ये, हालांकि छोटे पैमाने में अभी शुरू हुआ, उस्मान बुज़दार साहब ने कहा कि इसको पूरे पंजाब में फैला देंगे। तो ये छोटे छोटे प्रोजेक्ट हैं, अल्लाह पाक इमरान खान को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और उनको हिम्मत दे। इंशाल्लाह ताला मैं सबसे कहता हूँ कि हौसले को हौसले से काम लें, हिम्मत से काम लें, जहाँ इतनी तकलीफें पहले बर्दाश्त की हैं, इमरान खान साहब आपका पैसा ज़ाया नहीं होने देंगे। कोई आपको देखने में नज़र आता कुछ गलत काम हो रहा है तो आप उसको उसकी वीडियो बनाएं और उसका लिंक हमें भेजें, हाँ जी वो उस पर फौरन अमल हो रहा है। ये नहीं हो रहा कि भी आप कोई चीज़ उसको पॉइंट आउट करते हैं, आजकल तो मीडिया इतना तेज़ हो गया, आप कोई भी चीज़ मीडिया के जरिए मीडिया पे प्रमोट करें, वहाँ से आपका काम तीसरे चौथे दिन काम हो रहा है, कोई ज्यादती हो रही, ये नहीं कि बुराई हो नहीं रही, बुराई हो रही है लेकिन उस पर कंट्रोल है अब पहले से बहुत ज़्यादा। जब नया नया टेलीफोन आया, ये जो फ़ोन था आपका सेल फोन था, तो मैंने कहा यार इससे कितनी बुराई आ गई है, कोई लोगों की कितने कितने कॉन्टैक्ट हो गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब उसका पॉजिटिव साइड भी नज़र आने शुरू होगी, लोगों ने वो बुराई जो थी उसको नमाया करना शुरू कर दिया जिससे उसका तदारक हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे उम्मीद से रहें कि इंशाल्लाह ताला कप्तान बहुत जल्दी इस पाकिस्तान को एक मुस्तहकम मुल्क बना देगा और ये ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत होगी और कप्तान के दौर में इंशाल्लाह ताला हम बहुत ज़्यादा तरक्की करेंगे। जी डॉक्टर आयशा भी गुज़श्ता अभी इनकी हुकूमत के आने से पहले का आपने चक्कर लगाया था पाकिस्तान का? जी बिल्कुल, मैं पिछले साल गई थी जब ये बिल्कुल ज़ोरों शोर से अपनी तहरीक चला रहे थे इमरान खान, तो मैं पिछले साल गई थी, सेमिनार मेरा था, मेरी दूसरी भी आपको बताया था ना नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन CBC हीलिंग टुगेदर, और मेरी अपना क्लिनिक है सेवन हेमन थेरेपी, मैं डॉक्टरेट हूँ मेटाफिजिशियन। सो उस सिलसिले में मैं अपने सेमिनार मेरे थे यूनिवर्सिटी ऑफ कराची में थे, ट्रामा सेंटर में थे, फिर मैंने उसका लॉन्चिंग की लाइक नेशनल प्रेस क्लब में, मैं क्या किस सिलसिले में मैं वहाँ पर आ रही थी क्योंकि मैंने वहाँ पर मेंटल हेल्थ जो है इंस्टीट्यूट एंड सेंटर बनाना था, तो दैट्स व्हाई मैं वहां पे मैंने सेमिनार किया, इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब है। तो अब मुझे वहां पे जब सेमिनार मैंने किया, फिर लाहौर में भी किया, फिर कराची में भी, तो वहां पे तकरीबन 20 डेज का मेरा डेलीगेशन था पूरा मेरा, तो वहां पे जब मुझे पूछा गया जितने भी कि आप एज अ पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से किसको सपोर्ट करते हैं, तो मैंने कहा देखिए मैं एक ह्यूमैनिटेरियन हूं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हूं, तो मैं लाइक माइंडेड लोगों को ही सपोर्ट करती हूं, तो इसलिए मैंने इमरान खान साहब का भी नाम लिया कि मैं इनको हम लोग सपोर्ट करते हैं क्योंकि उनका भी वही मिशन है जो हमारा मिशन है कि जिस तरीके से हील द ह्यूमैनिटी एंड हेल्पिंग ह्यूमैनिटी हेल्पिंग हैंड। सो इस तरीके से फिर उन्होंने कहा कि मैंने कहा मेरे पेरेंट्स तो चलो नवाज शरीफ की तरफ हैं, ये जो होता है उस फैमिली होती है इधर उधर, लेकिन हम लोग का एक मिशन है उसी को लेके हम लोगों ने उसको फिर भी, उसके बाद क्या हुआ मुझे उन्हीं के PTI के सपोर्टर्स ने बड़े अच्छे तरीके से विद इन वन और वन एक घंटे के अंदर
एक लैंड डोनेट किया एपटाबाद के अंदर कि हम लोग आपको डोनेशन देते हैं, ये लैंड है पूरा, आप उसके बाद मेंटल हेल्थ इंस्टीट्यूट और सेंटर बनाए। फिर वहाँ पे मुझे इतने अच्छे और रिस्पेक्ट के साथ वहाँ से पूरा मुझे लेके गए और पूरे सारा दिन बताते रहे कि यहाँ पे खान साहब खाना खाते थे, यहाँ पे दरख्त लगाए, यहाँ पूरा उन्होंने पूरे सपोर्टर्स ने वहाँ जाके मुझे लॉन्चिंग की उस प्रोजेक्ट की और फिर हम अखबारों में डाला, बड़ा बहुत ही रिस्पेक्ट थी। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि देखिए, जो बंदा कुछ करने आता है या कोई फीलिंग्स होती हैं ऑटोमेटिकली लाइक माइंडेड लोग जो है ना उसके वाइब्रेशन को समझ जाते हैं। तो इसी तरीके से होता है कि अगर अच्छी वाइब्रेशन है, अच्छी आपकी फीलिंग्स हैं कुछ करने के लिए, तो सेम आप उन लोगों से कॉन्टैक्ट करेंगे, उन लोगों के साथ मिलेंगे, तो वो भी आपकी हेल्प उसी तरीके से समझेंगे, आपको रिस्पेक्ट करेंगे। तो अगर आपकी नीयत है पैसा खाना, इस किस्म की नीयत है लोगों के चीट ऑन करना, लोगों का रिसीव करना, लोगों को मुख्तलिफ किस्म से यूज़ करना, तो ऑटोमेटिकली वैसे ही लोग आपको इंट्रैक्ट होंगे, ऐसे ही लोग आपको मिलेंगे। तो इसलिए कि अब मुझे अच्छा लग रहा है कि उन्होंने बड़ा बताया कि बड़ी बड़ी सख्त बर्फबारी हो रही है, इस काइंड ऑफ वाइब्रेशन बड़ी अच्छी पैदा हो रही है। हुक्मरान जैसा आपका मुल्क होगा, जैसे लोग होंगे वैसा ही आपका हुक्मरान होगा। सियाहत के लिए, सियाहत के लिए जो है पीटीआई की हुकूमत जो है इमरान खान साहब बहुत उस पर फोकस कर रहे हैं। पाकिस्तान में 70-70 कंट्रीज के लिए सिर्फ वीज़ा ऑन अराइवल कर दिया, आप चले जाएं एयरपोर्ट पे जाएं आपको वीज़ा किस टाइम मिलेगी, आप पाकिस्तान में दाखिल हो सकते हैं, सियाहत को फ़रोग मिलेगा। वो जो नॉर्दर्न एरिया थे वहाँ पे जाने के लिए पहले एनओसी चाहिए होता था, वो ख़त्म कर दिया, अब जो भी आएगा वहीं उसको अच्छी तरह देखभाल कर लेंगे उसकी, लेकिन वो मुल्क में सारे मुल्क में ट्रैवल कर सकता है। बार बार खान साहब कह रहे हैं कि सियाहत के लिहाज से पाकिस्तान में देखो जी वो बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ, सबसे बड़ी पहाड़ियाँ जो पाकिस्तान में हैं, और वैलीज में डेजर्ट की बात करें तो डेजर्ट है, जैसे आप कहें कि भी मजहबी लिहाज से सिखों के वो हैं गुरुद्वारे हैं, तो अगर ये देखा जाए, अगर ये प्रमोट हो जाए, सियाहत पाकिस्तान में प्रमोट हो जाए, तो पाकिस्तान बहुत अच्छी तरक्की की तरफ जा सकता है। और दूसरे लोगों को जो एक हमारी एक और भी चीज़ मैं बड़ा नोटिस करता हूँ, उन्होंने ये बात किसी ने अभी तक नहीं की, मेल मिलाप, हम कोई गैर मुल्की आ जाता है हमारे मुल्क में, हम एक तरफ से काम छोड़ के ना तो सारे उसी को देखना शुरू करते हैं, घोड़ी चमड़ी वाला आ गया, हाँ जी, वो जब इतना ये खुल जाएगा, ये कब हमारी नज़र से ये चीज़ ख़त्म हो जानी चाहिए कि भाई ये कोई और नस्ल आ गई है ना, वो भी इंसान है ना, वो मैं समझता हूँ बहुत तरक्की की तरफ जाएंगे। आप सबकी दुआओं की ज़रूरत है, आप सबके साथ की ज़रूरत है। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया कामरान साहब, डॉक्टर आयशा। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। यहाँ पर एक नई उन्होंने इमिग्रेशन पॉलिसी इंट्रोड्यूस कराई है, जिसके तहत बहुत सारे एवेन्यूज़ खुलेंगे और लोग आ सकते हैं, इस पर हम अगले प्रोग्रामों में डिस्कस करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।